हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। ये है सुबह का टाइम। अब चलते हैं अपने बच्चों की तरफ। ये देखो साला झांटू कैसे खा रहा है मिट्टी खा रहा है, खाना इसको नहीं मिलता। ये देखो दूसरा प्राणी। अब तीसरा प्राणी की ओर। क्या ये बोलें, कुछ समझ में आ नहीं रहा है। छोटा सा ब्लॉग है। अब आ गए यहाँ पे। ये देखो अपने बच्चों को दाना दे रही है प्यार से। थोड़ी देर के बाद चल देंगे सेरा। सेरा झांटू कैसा देख रहा है, ये देखो पोज दे के खड़ा है। ये वीडियो इतनी छोटी सी। बाय बाय।